औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है कि भाई साहब खैर करे होंगे। तो अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक हम सब कैसी खैर करे से रखे, हम सब के लिए आसानियाँ पैदा करो, आसानियाँ बढ़ने की तौफीक अता फरमाए। तो आज मेरे पास टोयोटा हाइलुक्स है 2014 मॉडल, 13-14 मॉडल है। इसमें यह प्रॉब्लम है कि गाड़ी को स्टार्ट करते हैं और साथ ही गाड़ी बंद हो जाती है। मैं एक दफ़ा आपको चेक करवाता हूँ। गाड़ी स्टार्ट हुई, साथ ही गाड़ी बंद हो जाती है। एक दफ़ा फिर मैं इसे स्टार्ट करता हूँ। तो स्कैनर मैंने इसे कनेक्ट किया हुआ है। एक दफ़ा हम स्कैन करते हैं। स्कैन तो मैंने किया हुआ है पहले से ही। मैंने कहा चलो एक भाइयों के लिए छोटा सा भी लोग बना लें। तो इलेक्ट्रिक इंजन में चलते हैं। ओके, ट्रबल कोड, तो आप देख सकते हैं इग्निशन कोयल ए प्राइमरी सेकेंडरी सर्किट, इग्निशन कोयल बी प्राइमरी सेकेंडरी सर्किट, इग्निशन कोयल सी डी, चारों कोयलों का कोड दे रही है। तो एक दफ़ा मैं इसे रीसेट करता हूँ, फिर चेक करते हैं रेस कोड। तो नो DTC कोड है, नो ट्रबल कोड। एक दफ़ा मैं फिर सेल्फ लगाता हूँ। स्टार्ट हुई, साथ ही फिर से बंद होगी। रीड कोड, देख सकते हैं फिर से ही चारों कोयलों का कोड आ गया, इग्निशन कोयल A B C D। तो एक दफ़ा मैं इसे चेक करता हूँ। ये कोड हमारा तब आता है जब हमारी या तो कोई कोयल शॉर्ट हो, कोयल की वजह से भी आता है। इसके 3-4 रीज़न होते हैं। कोयल की वजह से कोयल शॉर्ट होगी तभी ये कोड सेट होगा, अगर हमारी वायरिंग में प्रॉब्लम होगी तभी ये कोड सेट होगा, और अगर हमारे कंप्यूटर में प्रॉब्लम होगी तब भी। तो एक दफ़ा हम स्टेप बाय स्टेप चेक करते हैं कि हमारा प्रॉब्लम किस जगह पर है। तो बाहर की तरफ चलते हैं, इग्निशन को करते हैं बंद, एक एक कोयल का ग्रिप उतारते हैं। तो ये इंजन है जी हमारा 2TR। तो एक दफ़ा मैं इसका ग्रिप उतारता हूँ, 1 नंबर कोयल का। लगाओ सेल्फ, देखिए स्टार्ट हो गया, बंद होगी। लगाओ। तो अभी मैं इसकी तो मोबाइल ऐसे कर लें, इसके वायरिंग डायग्राम चेक करते हैं कार्बिन से। तो यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं टोयोटा। ये हमारी आ गई टोयोटा। हम जाएंगे सीधा हाइलुक्स में। तो सिलेक्ट करते हैं 2014 मॉडल। यहाँ से सीधा जाएंगे। तो पहले मैंने चेक किया, तो भाइयों को दिखाने के लिए मैंने दोबारा से किया इंजन। तो यहाँ से हम देख लेते हैं हमारा कोयलों का। तो ये आ गई जी हमारी कोयल्स। ये 1 नंबर, 2, 3, 4 नंबर। तो हमने चेक करनी है जी IGF की वायर। ये 2 नंबर से जाएगी 23। ये ग्रिप बनेगा जी, ये देख लीजिए ग्रिप है। इंजन ECU, इंजन ECU, इंजन ECU E12। आइए देख रहे हैं ये बनेगा E12 में। कितने नंबर वायर? 23। ये आप देखें 23। तो देखते हैं हमारा ग्रिप कौन सा है जी। E12 ग्रिप बनेगा जी हमारा। ये वाइट ग्रिप है। तो एक दफ़ा हम इसका ग्रिप उतार लेते हैं, फिश निकाल लेते हैं कंप्यूटर के। तो ये ग्रिप मैंने निकाली है बाहर।
तो पानी की नमी है इनमें, ये देखें ग्रिप में पानी की वजह जिसकी वजह से कार्बन बनी हुई है। ये देखें सारे ग्रिप में पानी गया है, पानी की नमी के शायद हो सकता है। देखो हम इसकी वायरिंग चेक कर लेते हैं। तो अब हमारा बनेगा जी B12। एक मिनट, ये बनता है G12 23 नंबर वायर। तो E12 बनेगा जी। तो E12 ये बनता है, ये आप काट देख लेंगे, यहाँ भी देखें। और यह E12 23 नंबर वायर। तो एक दफ़ा मैं वायर लगाता हूँ, टॉग लगाते हैं 2 नंबर वायर में कॉइल की, फिर चेक करते हैं। तो ये 2 नंबर वायर लगाते हैं, खास वीडियो बना रहा हूँ थोड़ा सा। ये जी वायर है 2 नंबर, ग्रीन वायर में रेड लाइन। इसको चेक करते हैं कंटिन्यूटी पे। तो ये हमारी बनेगी जी कितने नंबर वायर, 23 IGF 1 23 नंबर। यहाँ से काउंट करते हैं दफ़ा 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23। तो ये मेरी हमारी बनती है 23 नंबर वायर। तो ये आपको कंटिन्यूटी की आवाज़ आ रही होगी, तो इसका मतलब हमारी वायर ओके है। पीछे बचा हमारा कंप्यूटर। तो ये वायर है 23 नंबर। पीछे से मैं आपको कलर भी दिखा देता हूँ। ये 1 2 3, तो ये कलर है इसका। मैं लाइट ऑन करता हूँ एक दफ़ा। तो ये देख सकते हैं ग्रीन में रेड, ये ग्रीन में रेड लाइन है। तो अब इसका कंप्यूटर ओपन करते हैं। कंप्यूटर ओपन करके मैं आपको दिखाता हूँ कि ये वायर कहाँ जा रही है, किस आईसी पे, किस रजिस्टेंस पे जा रही है। तो मुझे तो लग रहा है इसकी कार्बन की। एक दफ़ा मैं इसे सर्विस करता हूँ, सर्विस करके फिर चेक करते हैं। एक दफ़ा मैं कंप्यूटर भी ओपन कर लूँ इसका। अब हमारी वायरिंग तक की चेक हो गई है कि अब हमें कंफर्म हो गया कि हमारी वायरिंग बिल्कुल ओके है। पीछे बचा हमारा कंप्यूटर। तो एक दफ़ा हम इसे क्लीन करते हैं, क्लीन करके फिर चेक करते हैं। तो मैंने इसका कंप्यूटर भी ओपन किया। कंप्यूटर भी अंदर से तो साफ़ है, क्लीन है बिल्कुल। बस यहाँ पानी की नमी वगैरह है, ये देख सकते हैं। ग्रिप में कार्बन है। चले मैं आपको एक और चीज़ भाइयों से शेयर कर देता हूँ। अगर आपकी यही मसला है, चारों कोयलों का कोड देगी, तो ये आप देख सकते हैं, ये इसकी रेजिस्टेंस है 391। हाथ रखो इसे, ये 391 नंबर रेजिस्टेंस है। इसकी लोकेशन इधर। ये अगर 1 नंबर 2 नंबर 3 नंबर सिंगल कॉइल की ये है 101 बैक साइड। ठीक है, तो मैं चेक करता हूँ कि हमारी रेजिस्टेंस वगैरह ठीक है। तो मीटर को कंटिन्यूटी पे सेट करते हैं। होल्ड पे लगाओ इसके साथ। तो ये भी ओके है। 0.323 300 380 70 80 90 तक हो तो ये ठीक है। 300 से ज़्यादा हो या 00 हो फिर इसमें प्रॉब्लम होती है। ये चारों कोयलों का डिस्टेंस है हमारा। ये वाला बुक चेंज करके लगाओ। ये 0.23 323
और ये 1 नंबर कोयल, 2 नंबर, 3 नंबर, 4 नंबर लगाओ ये भी। तो इसके साथ लगाते हैं, इसको भी मैं आपको रीडिंग चेक करवा देता हूँ। ये देखें 092 नीचे लगाओ, 92 92 93 ओके लगाओ, ये भी ओके। तो हमारा कंप्यूटर भी ओके। देखो हम इसके ग्रिपों को सर वॉश करते हैं, वॉश करके फिर लगा कर चेक करते हैं। तो हमने फ़िश वगैरह तो इसके क्लीन कर लिए हैं। कनेक्टर ये मिलती है हमें सऊदीया से, एसी डेल्को कार्बोरेटर स्प्रे है बखाख, उसके साथ हमने सर्विस किया, साथ पेट्रोल के। तो ये खुश वगैरह मैंने की है, हवा लगाई है। तो हम फिक्स करते हैं कंप्यूटर, फिर चेक करते हैं। तो कंप्यूटर फिक्स कर लिया हमने। मैं स्कैन करता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोबारा कोड चेक कर लेते हैं। चारों कोयलों का एक दफ़ा अरेज करते हैं। अरेज कोड यस यस, नो ट्रबल कोड। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब अल्हम्दुलिल्लाह हमारी गाड़ी यहाँ स्टार्ट है। पहले जैसे स्टार्ट करते थे साथ ही हमारी गाड़ी बंद हो जाती थी। रीड कोड नो ट्रबल कोड। तो इसमें यही प्रॉब्लम था, कार्बन की वजह से पानी गया हुआ था, जिसकी वजह से ये हमारा चारों कोयलों का कोड सेट हो रहा था। तो अगर वीडियो भाइयों को अच्छी लगी हो, वीडियो को शेयर करें, कमेंट्स करें, अपने भाइयों से शेयर करें, क्या करें सदका जारिया समझ कर। जो इस चैनल पे भाई न्यू है वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ओके, बहुत शुक्रिया, दुआ में याद रखिएगा। ओके जी, अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।